आई हैव ब्राउट अ चैप्टर ऑफ एमसीबी स्टैंडर्ड 6 एंड द नेम ऑफ दिस पोएम इज द वॉलरस एंड द कैटर कारपेंटर सॉरी द वॉलरस एंड द कारपेंटर इट इज अ लॉन्ग नरेटिव पोएम It is composed by the famous English writer Lewis Carroll. As everybody knows about the Lewis Carroll, those who know about the Alice in Wonderland. He was born in 1832 and died in 1898. He was born in Cheshire. Cheshire is a town in England. He achieved fame with his novel Alice Adventure in the Wonderland. He has created a different kind of world in which he has inserted the different animal characters. He is famous for the animal characters and the insertion of the animals as a living being, which was highly accepted by the children. You know, in this poem, he has created a different world, the world which is the seabed. Which is the seabed in which he has shown the two major characters, the walrus and the caterpillar. Here both are going on a tour, on a trip, on the seashore. As you know, walrus is a seal and the carpenter, both are carpenter means badhai, one who makes the furniture. Here the walrus and the carpenter both are going on the shore, and the situation was totally odd. It was a night time, but the sun was shining too hard, so that I thought it was the old time. In the night time, how the sun can shine? The bright light was spreading over the sea and the sands. No cloud is in the sky, no birds are flying, but the moon was very sad. Why the moon was sad? The reason is that the sun has come in an alter time. It was the time of a moon, so that the moon was jealousy to see the bright light of the sun. Bright light of the sun. Now the walrus and the caterpillar started going. After some time, the walrus and the caterpillar saw some ships a sailfish. It is said that it is very tasty. It is a sea creature. Walrus told the ship, the oyster, follow me, we are going on a long trip.
But the eldership told, you see, I become too old, I would not be able to go. But some other four young oysters are ready. Again four oysters added, again four and now lots of oysters. The walrus, the carpenter and the oysters are going on the sands. They saw a small stone where they decided to take rest. Walrus sat on the stone and the carpenter sat beside him. Now what had happened there, all the oysters made a row before them and they were happy in talking. Within this the walrus told, why not, we should enjoy the food. Carpenter, take a loaf of bread and rub the butter on it. Both rubbed the butter on the loaf of the bread and started eating. Here the walrus told something. As I'm very sorry, he started shedding tears, taken out the hanky from his pocket. He wiped the tears and continue eating and on. After some time, the walrus told, now it is the time of returning. Why should not we return? But no answer came. The reason is that the walrus had eaten all the oysters with the butter and the bait. Here I have brought the Hindi version of this poem as it was composed by the learned Nadeem Sahib. Its Hindi version is, चमक रहा था सूरज देखो. What? चमक रहा था सूरज देखो, लगा के पूरा दम. कोशिश थी कि कर दे पूरी लहरों को चमचम. पर बात अजब थी क्योंकि आधी रात हुई थी खत्म. चांद ने चिड़चिड़ लगा रखी थी, चांद ने चिड़चिड़ लगा रखी थी सूरज के छाने पर. क्यों है ये अभी भी टंगा हुआ दिन के ढल जाने पर? क्यों है लगा हुआ ये अभी भी टंगा हुआ अभी भी सूरज के दिन के ढल जाने पर? बदतमीज को मजा आया था. The sun is the बदतमीज here. बदतमीज को मजा आया था मजा किरकिराने पर. सागर पचपच गीला था और बालू सूखी जाए. बादल नहीं थे आसमान पर दवा के लिए आए. वेरी इंटरेस्टिंग इट इज. यू नो, पंछी नहीं उड़ान भर रहे हैं. पंछी नहीं उड़ान भर रहे हैं. थे कहां जो उड़ पाए. वालरस और बढ़ई के तभी पास से चली सवारी.
both are going on trip. वालरस और बड़ी बढ़ई के तभी पास से चली सवारी, जार बेजार जो रोए, जार बेजार जो रोए, देखी रेत जो इतनी सारी, काश जो ये छट जाए, काश जो ये छट जाए, तो बोले ये जगह है बड़ी न्यारी, अगर ये सैंड हट जाए तो ये जगह बड़ा मजेदार। गर सात दासियां, सेवन, गर सात दासियां सात झाड़ुए जो आधा साल चलाए, हो सकता है कहे वालरस, हो सकता है, व्हाट, हो सकता है कहे वालरस, जो कचरा तो हट जाए। शक है भैया कहे बढ़ई, शक है वालरस ऐसा हो नहीं सकता, शक है भैया कहे बढ़ई ने जो खून नीर बहाए, ओ कस्तूरो ओस्टर्स ओस्टर्स, ओ कस्तूरो चलो सैर को, वालरस कहे पुकार, वालरस कहे पुकार, कुछ साथ चले, कुछ साथ चले, कुछ बात करें, राइट, कुछ साथ चले, कुछ बात करें, इस लहर के किनार पर हाथ हमारे धरकर चल सकते केवल चार, चल सकते केवल चार। बूढ़े कस्तूरे ने नजर मिलाई, व्हाट, बूढ़े कस्तूरे ने नजर मिलाई, चुप ही रहकर, बूढ़े कस्तूरे ने नजर मिलाई, चुप ही रहकर, कस्तूरे ने मारी आंख और हिला दिया भारी सर, नहीं जाऊंगा भैया मैं बूढ़ा हूं मैं चल नहीं सकता, मतलब ये कि नहीं छोड़नी थी बिस्तर, मतलब ये कि नहीं छोड़नी थी बिस्तर, द ओल्ड वन इज नॉट इंटेंडेड टू गो ऑन ट्रिप, लेकिन चार जवान, चार, फोर यंग पोस्टर्स, लेकिन चार जवान निकल पड़े झटपट करने से, काटे चमकते चेहरे, काटे चमकते चेहरे धमकते जूतों की लीक है, लेकिन ये बात भी अजीब थी, लेकिन ये बात भी अजीब थी, व्हाट, लेकिन ये बात भी अजीब थी कि इनको नहीं थी कोई पैर, पैर ही नहीं था, फिर ये जूता, दिस वॉज द ओड थिंग, द फर्स्ट थिंग दैट वी हैव सीन इन द नाइट टाइम, द सन वॉज शाइनिंग टू हार्ड ओवर द सीज, फर्स्ट वन ओड थिंग, सेकेंड वन ऑयस्टर हैज नो लेग्स बट पहनकर जूता वो लिए तैयार। लेकिन ये बात भी अजीब थी, उनको नहीं थी कोई पैर, चार और कस्तूरे निकले, चार, चार और कस्तूरे निकले, निकले और चार, भीड़ बढ़ी कस्तूरों की, भीड़ बढ़ी कस्तूरों की, मानो लगी हो उनकी धार, लहरों पे फुदकते चढ़ते तट के पार, लहरों पे फुदकते चढ़ते तट के पार, वालरस और बढ़ई चले रू के मील भर जाकर, आफ्टर अ लॉन्ग ट्रिप रू के मील भर जाकर, फिर दम लेने को बैठे,
नीचा सा पत्थर। कस्तूरे सब खड़े हो गए, निकल कर बनाए कतार। कस्तूरे ऑयस्टर सब नीचे लगा दिया लाइन। वक्त आ गया है, वक्त आ गया है, कहे वालरस बातें करे हजार। अब तो बैठ गए ऑन द लोग स्टोन, वक्त आ गया कुछ बात कर लेते हैं। वक्त आ गया है, कहे वालरस बातें करे हजार। जूटों मौजों जहाजों की और वो भी और सरकार। दीज आर द मैटर ऑन विच दे वांटेड टू टॉक। पंख लगे क्या सुअर को, पंख लगे क्या सुअर को, सागर को है ज्वार। पंख लगे क्या सूरज को, सागर को है ज्वार। पर जरा रुके, पर जरा रुके, कस्तूरे बोले पर जरा रुके। बतियाने से पहले, बतियाने से पहले सांस फूली है भैया। लंबा दूरी चलकर आया, सांस फूली है भैया सबके, और हम सब हैं खासे फैले। ओ खासे फैले, मोटे हेल्दी तगड़ा। चलते चलते थक गया है, सांस फूल रहा है। क्या जल्दी है, क्या जल्दी है, क्या जल्दी है, रुको तो, दिल तो बहलने दो बात करके। एक ब्रेड का लो, वालरस बोले एक ब्रेड का लो, मुझे है दरकार, चाहिए हमको, चाहिए मुझे दरकार। अरे भैया और मजा आ जाए, घर हो इसके साथ मिर्ची और अचार। मिर्ची और अचार। और तो चले कस्तूरो, अब करें शुरू उपहार। चलो कस्तूरो अब उपहार शुरू करते। व्हाट वॉज दैट उपहार? इट वॉज द मैटर ऑफ थिंकिंग। पर हम पर क्यों भैया, ये हम पर ही क्यों, हम पर ही क्यों, कस्तूरे बोले होकर कुछ कुछ नीले पीले। हैं, फुसला के लाया यहां तक, अब हमारे ऊपर ही ये अत्याचार है। बात इतनी मेहरबानी की, व्हाट, बात इतनी मेहरबानी की, पर मन इतने जहरीले तेरे। फुसला के लाया, बहला के लाया वहां से, मन तेरे इतने जहरीले। कहे वालरस, अरे देखो, कहे वालरस देखो, रात के मंजर है रंगीले। कितना सुंदर लग रहा है, अच्छा अच्छा खाने का तो और मजा आएगा यार, नहीं? बहुत शुक्रिया आने का, हमारे साथ जो आए बहुत बहुत शुक्रिया ऑयस्टर, बहुत शुक्रिया आने का, सीरत है अच्छी लगती। अरे तुम जो आए ना साथ में, बहुत बहुत शुक्रिया तुम लोगों का, राइट। कहा बढ़ई ने, कारपेंटर, कहा बढ़ई ने, व्हाट, क्या कहा? अरे काटना एक चकती यार, इल्लो फॉब्रेट, काटना एक चकती यार,
अरे बोल चुका मैं दोबारा, पर कान पर जू नहीं सरकते। कहा पढ़ाई ने काटना एक चकती, बोल दिया दोबारा कान पर जू नहीं सरकते। कितना बड़ा फरेब किया, खुद वालरस खुद कह रहा है ये फरेब है, बड़ा बहला के लाया था ऑयस्टर को यहां। कितना बड़ा फरेब किया वालरस करे शरम, इतनी दूर भगाया इनको, इतना किया गरम। कहा पढ़ाई ने सिर्फ इतना, राजा बटर लगा थोड़ा कम। मैं रोऊं शोक मनाऊं, अब सब तो चला जाएगा, सबको खाएगा तो रोना पड़ेगा, खुद को कह रहा है। मैं रोऊं शोक मनाऊं वालरस कहे कलेजा घोटे, सिसकी लेकर छांट लिए, सिसकी लेकर और क्या छांट लिए, किसको अलग कर लिए, टू पार्ट इट असाइड इट, किसको भाई छांट लिए, कस्तूरे सबसे मोटे, सबसे मोटा वाला कस्तूरा उठाया और पोछे आठ रुमाल से बहती आंख के ओटे, सब दिखावा, रो रहा है और खा भी रहा है। ओ कस्तूरे कहे बढ़ई ने, अच्छा वक्त बिताया, अच्छा वक्त बिताया, चले अब घर। लेकिन उसको कोई जवाब नहीं आया, कहा कस्तूरे चले अब घर चले, लेकिन कोई जवाब नहीं। क्यों भाई, वो सब कस्तूरे गए कहां, क्यों नहीं जवाब आया। नहीं अजूबा यहां कि सबका हो चुका था सफाया, द वॉलरस हैज ईटन ऑल द ऑयस्टर्स एज ही हैज ब्राउड द ऑयस्टर्स हियर ओनली फॉर हिज ओन पर्पस। So that be careful, if someone try to make you full before this, you have to think a little bit, otherwise you will fall into the trouble. The main idea of this poem is, you should have to be thankful before doing anything. If the oyster has thought about where I am going or with whom we are going, so then this moment will not come and they would certainly be safe. Now they all have been eaten by the walrus. So be careful before doing anything. Thank you. Thank you.